भाई साहब, वर्ल्ड की 3 सबसे खराब बिल्ड क्वालिटी वाली सुपर बाइक जिनको अगर आपने गलती से भी ले लिया तो लाखों रुपयों का नुकसान हो सकता है। नंबर 1 पर आती है टीवीएस अपाचे RR 310। इसमें कंपनी वालों ने लुक तो अच्छा दिया है, लेकिन इसमें लोकल पार्ट्स का यूज किया गया है जो एक साइकिल से टकराने पर भी टूट जाती है। नंबर 2 पर आती है यामाहा की R15 वर्जन 4, जिसका लुक इतना बेकार है पूछो ही मत, और बिल्ड क्वालिटी भी उतनी अच्छी नहीं मिलती है। नंबर 3 वाली बाइक तो बिल्कुल ही बकवास है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी सुपर बाइक्स के दीवाने हैं तो वीडियो को लाइक करके हमें फॉलो जरूर करेंगे। नंबर 3 पर आती है KTM ड्यूक 390। जिसने भी इसको लिया उसका यही कहना है